बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़ा तीन रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में गर्म और मरतूब मौसम का सिलसिला जारी। तब मैदानी इलाके शदीद हवस की लपेट में हैं। ताम वेदरवर्ज आने वाले 48 घंटों के बाद खलीज बंगाल से आने वाली हवा के शदीद कम दबाव की वजह से मानसून हवाएँ पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में मूसलाधार बारिशों का सबब बनेंगी। महकमा मौसमियात की ताज़ा तीन रिपोर्ट के मुताबिक 26 अगस्त से 29 अगस्त के दौरान पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में मूसलाधार बारिशों का इम्कान, जबकि सिंध में मूसलाधार बारिशों से सैलाबी सूरत हाल बनने और जानी व माली नुकसान होने का भी अंदेशा। बदलवर्ज बाज़ इलाकों में 600 से 800 मिलीमीटर बारिश हो सकती है, जिसकी वजह से शदीद सैलाब का ख़तरा भी है। इसलिए जनूबी पंजाब, कराची समेत वस्ती और ज़ेरी सिंध के इलाकों में गैर मामूली सूरत हाल बनने का इम्कान है। इसलिए किसान और शहरियों से एहतियात की अपील है। 26 से 29 अगस्त के दौरान लाहौर समेत पंजाब के ज़्यादातर इलाकों, कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों, पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा और कोयटा समेत बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में तूफ़ानी बारिशें वक्फे वक्फे से जारी रहेंगी। ताहम आशम रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत वस्ती और जनूबी पंजाब और इंडियन बॉर्डर से मुंसलिक पंजाब के चंद इलाकों में बारिश का इम्कान है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा, जबकि सिंध के ज़ेरी इलाकों में थरपारकर, मीरपुर खास, ठट्ठा, दादू और जाम शोरों में चंद एक मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। साहिली इलाकों में भी हल्की बूंदाबांदी मतवक्के है। अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।